गुड मॉर्निंग बॉयज़ एंड गर्ल्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। माय नेम इज़ सुगंधा शर्मा एंड आज के वीडियो में मैं आपको स्पाइसजेट एयरलाइंस की कैबिन क्रू वैकेंसीज बताऊंगी फॉर नवंबर मंथ इन इंडिया। सो फर्स्ट ऑफ ऑल लेट मी टेल यू ऑल द सिटीज़ जहाँ पे इंटरव्यूज़ कंडक्ट हो रहे हैं। ये सिटीज़ हैं गुड़गांव, दिल्ली, गुड़गांव अगेन, पुणे, देन गुड़गांव अगेन, दिल्ली, गुड़गांव, मुंबई, गुड़गांव, कोलकाता। सो गुड़गांव में सबसे ज़्यादा इंटरव्यूज़ हैं क्योंकि वहाँ पे इनका हेड ऑफिस है, और सेकेंड जो मोस्ट है वो दिल्ली में है। इनमें से जो भी सिटी आपके घर के पास पड़ती है वहाँ पे जाके आप इंटरव्यू दे सकते हैं। यू डोंट हैव टू बी अ लोकल रेजिडेंट टू अपीयर फॉर द इंटरव्यू। नाउ आई एम गोइंग टू टेल यू द डेट्स, प्लेस एंड टाइमिंग। आई होप यू हैव अ पेन एंड पेपर विद यू। जब किसी सिटी में एक जगह पे इंटरव्यू होता है, जैसे गुड़गांव में, मैं आपको जो एड्रेस है इंटरव्यू का वो एक ही बार बताऊंगी और वो सभी डेट्स पे सेम रहेगा। लेट्स स्टार्ट विद गुड़गांव ओनली। 19 नवंबर 2018 को गुड़गांव में स्पाइसजेट का इंटरव्यू है। टाइमिंग्स आर 9 AM to 11 AM। एड्रेस जो मैं बताने वाली हूँ ये आगे आने वाली सभी गुड़गांव वैकेंसीज़ के लिए सेम रहेगा, विच इज़ स्पाइसजेट लिमिटेड, 319 उद्योग विहार, फेज़ 4 गुड़गांव। 19 नवंबर को ही दिल्ली में एक और इंटरव्यू है जिसके टाइमिंग्स हैं 10 AM to 2 PM। इसका जो एड्रेस है ये है S6 फॉर्म्स, 4 औरबिंदो मार्ग नियर IIT फ्लाईओवर, न्यू दिल्ली। Next interview is on 21st November 2018 in Gurgaon only. Timings are same, 9 AM to 11 AM, and address is same as well. And on 21st November itself, there is an interview in Pune. Pune के जो timings है ये है 10 AM to 2 PM, and address is Crown Plaza, CTS number 37 and 37/1, Bund Garden Road, Pune 411001. Next जो एड्रेस है ये अगेन गुड़गांव के लिए ही है, सेम एड्रेस रहेगा। डेट इज़ 26 नवंबर। 24 नवंबर को दिल्ली में वॉक इन इंटरव्यू है। टाइमिंग्स 10 AM to 2 PM, एड्रेस सेम रहेगा, S6 फॉर्म्स। 28 नवंबर को गुड़गांव में इंटरव्यू है, सेम एड्रेस, सेम टाइमिंग, 9 AM to 11 AM, एंड स्पाइसजेट का जो हेड ऑफिस है। 28 नवंबर को मुंबई में इंटरव्यूज़ हैं। टाइमिंग है 10 AM to 2 PM। एड्रेस है होटल VITS, अंधेरी कुरला रोड, इंटरनेशनल एयरपोर्ट जोन, अंधेरी ईस्ट, मुंबई 400059। Next interview is on 30th November. The place is Gurgaon. Timings are 9 AM to 11 AM, and same address. 30th November को ही कोलकाता में इंटरव्यू है। टाइमिंग्स आर 10 AM to 2 PM, and venue is होटल नोवोटेल एंड रेजिडेंसीज, CF11, एक्शन एरिया 1C, न्यू टाउन, राजरहाट, कोलकाता 700156। तो ये सब डेट्स थी और सिटीज़ एंड टाइमिंग्स एंड वेन्यू फॉर इंटरव्यू। अब मैं आपको बता देती हूँ क्राइटेरिया क्या है। एज आपके 18 से 27 के बीच में होनी चाहिए। अगर आपको ऑलरेडी कैबिन क्रू का कोई एक्सपीरियंस है तो आपको थोड़ा सा एज रिलैक्सेशन मिल जाएगा। कितना मिलेगा ये मेंशन नहीं है। हाइट आपकी मिनिमम 155 सेंटीमीटर्स होनी चाहिए। वेट जो है वो आपके हाइट के प्रोपोर्शन में होना चाहिए, यानी आपका BMI 18 से 22 के बीच में होना चाहिए। BMI कैसे कैलकुलेट करते हैं, आई हैव ऑलरेडी मेड अ वीडियो ऑन दिस, आई विल प्रोवाइड द लिंक इन डिस्क्रिप्शन, यू कैन गो एंड वॉच। मैरिटल स्टेटस हैज़ टू बी अनमैरिड। You should have a pleasing personality, good communication skills, Hindi and English are compulsory, confidence and ability to handle passengers and provide only the best customer service. आपको अपने साथ अपना CV लेके जाना है, पासपोर्ट साइज फ़ोटो लेके जाना है और एक फुल लेंथ फोटोग्राफ लेके जाना है। अपने आधार कार्ड, पैन कार्ड एंड पासपोर्ट की एक डुप्लीकेट कॉपी, यानी जिसको फ़ोटो कॉपी भी कहते हैं, इसको भी लेके जाना है। यू शुड बी ओपन टू रीलोकेट टू एनी पार्ट ऑफ द कंट्री, यानी जब आप सेलेक्ट हो जाएंगे तो आपको किसी भी इंडिया में कहीं पे भी आपको बेस दिया जा सकता है। सो यू शुड बी कंफर्टेबल विद दैट। आपको जो पहन के जाना है इसमें है हाफ स्लीव शर्ट, नी लेंथ स्कर्ट, ब्लेज़र या जैकेट अगर मौसम ठंडा है तो, स्टॉकिंग्स एंड क्लोज कोट फुटवेयर, यानी कि इट शुड नॉट बी पीप टोज, क्लोज फुटवेयर आपको पहनने हैं, और एक वॉच। कैबिन क्रू इंटरव्यू के लिए कैसे तैयार होते हैं इसके ऊपर भी मैं एक वीडियो बना चुकी हूँ, डिस्क्रिप्शन में मैं आपको लिंक दे दूँगी। सो दिस वाज ऑल अबाउट नवंबर मंथ्स वैकेंसीज़। आई होप आपको ये ऑलरेडी पता होगा, मैं पहले बहुत सारी वीडियोस में बता चुकी हूँ। आई थिंक मैंने 3-4 स्पाइसजेट पे पहले भी वीडियोस बनाई हैं, उसमें मैंने आपको ये चीज़ बताई है कि स्पाइसजेट कैबिन क्रू में सिर्फ फीमेल को हायर करता है। ग्राउंड स्टाफ में मेल एंड फीमेल दोनों को हायर करता है, बट एज अ कैबिन क्रू ओनली फीमेल्स आर एलिजिबल टू अप्लाई फॉर दिस वैकेंसी। सो आई होप यू found this video useful. If you found, then please like it, share it with your friends who you think are interested to become a part of SpiceJet, and if you have any doubts or queries you can ask me in the comment section. Thank you so much for watching this video and take care.